हेलो गाइस, वेलकम बैक टू बी आर ऑटोमोबाइल एक्सपर्ट। आज है न्यू ईयर का पहला दिन और आज हम करने वाले हैं 3 ऐसी बाइक्स का साउंड कंपैरिजन जिसे सुनने के बाद आप लोग भी कहेंगे दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं हायाबुसा जनरेशन 3 से। अब बारी है BMW से आने वाली S1000 RR की। तो अगली बारी है कावासाकी से आने वाली ZX-10R की। अब आप कमेंट करके बताओ आपको किस बाइक की आवाज़ सबसे अच्छी लगी। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू बी आर ऑटोमोबाइल एक्सपर्ट।